हृदय की गहराई से दोस्तों स्वागत करते हैं आपका शिवा ऑटोमोबाइल में। आप देख रहे हैं होंडा एमवेज एस्का की सस्पेंशन बोले तो स्टीयरिंग असेंबली नीचे उतर रही है और इधर हमारी एक्टिवा की स्टार्टिंग प्रॉब्लम। स्टीयरिंग असेंबली उतारने के बाद हम लेके गए लैथ वर्क पे और यहाँ रिपेयर हो रही है स्टीयरिंग असेंबली और इस एरिया में डिस्क टर्निंग हो रही है क्योंकि डिस्क पैड खत्म होने के कारण डिस्क को हो गया था नुकसान। नहीं डालने से अच्छा है तो उसको रिपेयर कर दिया, उसकी लाइफ चलेगी अब सालों साल। इधर स्टीयरिंग असेंबली रिपेयर करने के दौरान पता लगा इसके हैंड भी ख़त्म है दोस्तों। ये हैंड इसको भी नया डाला दोस्तों और स्टीयरिंग असेंबली लाने के बाद हमने वर्कशॉप में अपने इसको फिट करा गाड़ी के अंदर। आप देखेंगे इसके और फिट करने के दौरान अलाइनमेंट करा। अलाइनमेंट के बाद गाड़ी का रोड टेस्ट करा। रोड टेस्ट करके बाद गाड़ी हो गई रोटेड। और हृदय से वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।